હેલો બધાય, કેમ છો? હું છું તમારો કેનેડાનો ગુજરાતી ફ્રેન્ડ મલય, અને આ છે આપણી કેનેડાની લાઈફ. તો મિત્રો, આજે હું આવી ગયો છું એક એવી જગ્યાએ કે જ્યાંના છોલે કુલચે છે ને બહુ જ ફેમસ છે. અને જે લોકો બી અહીંયા ટોરન્ટોમાં કે જીટીએ એરિયામાં રહેતા હોય અને છોલે કુલચેના ફેન હોય ને, છોલે કુલચે ભાવતા હોય ને, તો આ જગ્યા ઉપર જરૂરથી આવજો. એટલે મેં કીધું ચાલો તમને બતાવું કે આ છોલે કુલચે કેવા છે, કેવી રીતે બનાવે છે. એ દુકાનના જે ઓનર છે એને આપણે પૂછીશું એની લાઈફની જે હિસ્ટ્રી છે, કેવી રીતે બધું કર્યું આ તે. એટલે તમને આખો એક આઈડિયા આવે કે અહીંયા કેનેડામાં આવીને તમારે જો આવો ફૂડનો બિઝનેસ કરવો હોય તો કેવી રીતે કરી શકાય એની. હું અત્યારે ઊભો છું ને એ એક્ઝેક્ટ જો આ રોયલ પાન છે ને, દેખાય છે તમને? રોયલ પાનની સામે જ ઊભો છું અને અંદર જાઉં છું અને વાત કરું છું એ મનજીતભાઈ જોડે. તો હું અત્યારે અંદર આવી ગયો છું આ રોયલ પાનની અંદર, અને તમે જોઈ શકો છો એવી રીતે આ કોરોના વાયરસનું જે લોકડાઉન છે એમાં ડાઇન ઇન અલાઉડ નથી, એટલે આવી રીતે ટેબલ બધાય ખાલી છે. હવે આગળ જઈને છે ને હું વાત કરીશ જે આ સ્ટોરના ઓનર છે ને, મનજીતજી સાથે. તો એ વાત છે ને, કારણ કે એ પંજાબી છે એટલે ઓબ્વિયસ છે કે એમને ગુજરાતી સમજાય તો ખરી, પણ હું કંઈ ક્વેશ્ચન પૂછીશ ને અને એમને જવાબ દેવો હશે ને તો એમને હિન્દીમાં જવાબ દેવો પડશે. એટલે અહીંયાથી પછી આગળનો વિડીયો છે ને મારે થોડોક ટાઈમ માટે હું હિન્દીમાં બોલીશ, કોમ્યુનિકેશન ઇઝીલી થઈ શકે અને એવું હશે ને તો છેલ્લે પછી કન્ક્લુડ કરતી વખતે જો ન સમજે એવું કંઈ હોય તો હું ગુજરાતીમાં સમજી જઈશ. આમ તો કેવું છે કે જેટલા બી લોકો ગુજરાતી છે ને એ બધા હિન્દી સમજતા જ હોય છે. યે હૈ મનજીતજી. મનજીતજી જો હૈ યે હૈ યહાં કે સ્ટોર ઓનર. મનજીતજી કેસે હો જી? બહોત બઢિયા સર જી, આપ નમસ્કાર જી, કેસે હૈં આપ? કેસે હૈં પંજાબી મેં કેસે બોલતે હૈં આપ? તો સત શ્રી અકાલ. સત શ્રી અકાલ. નમસ્તે ભી બોલતે હૈં? નમસ્તે ભી બોલતે હૈં ના, ક્યોંકિ મેં કરેક્ટલી પ્રોનાઉન્સ કર રહા હું કે નહીં મુજે માલૂમ નહીં. સત શ્રી અકાલ બોલતે હૈં મુજે માલૂમ. અકાલ ભી બોલતે હૈં ઓર નમસ્તે ભી બોલતે હૈં. દેખિયે યે કોરોના કી વજહ સે યહાં પર જો હૈ માસ્ક કમ્પલસરી હૈ. તો આઈ હોપ કે જો ઓડિયો યે વિડિયો મેં આ રહા હૈ વો ઓડિયો ઠીક સે આપકો સુનાઈ દેગા. તો ચલિયે પૂછતે હૈં મનજીત જી સે ઉનકે કુછ એસે સવાલ જહાં પર હમ જાનેંગે ઉનકી લાઈફ કે બારે મેં. મનજીત જી, આપ ઇન્ડિયા મેં કહાં સે હો? ઇન્ડિયા પંજાબ ફિરોઝપુર સે જી, ફિરોઝપુર કેન્ટ. ઓર આપ કેનેડા કબ આયે થે? 1994 મેં, ઓલમોસ્ટ 25 સાલ હો ગયે. 25 સાલ પહેલે મનજીત જી કેનેડા આયે થે? ખેર મેરે તો 2 સાલ હુએ. 25 સાલ બહોત લંબા ટાઈમ હોતા હૈ ઓર ઉસ ટાઈમ પે ઇતને ઇન્ડિયન્સ ભી નહીં રહેંગે જીતને આજ યહાં પર દિખતે હૈ. બિલકુલ, જિસ જગહ પે યે સ્ટોર હૈ ઉસ સબ મેને ખુદ યહાં પર ફાર્મ દેખે હુએ. અચ્છા, કોર્ન કે ફાર્મ હોતે થે યહાં. મનજીત જી, આપ ઇન્ડિયા મેં ક્યા કરતે થે? ઇન્ડિયા મેં જી ફાર્મિંગ કા કામ થા ઓર આઈસ પ્લાન્ટ થા, બર્ફ કા કારખાના. ઓર યહાં પર દેખે યે આલિશાન જો સ્ટોર લગા હુઆ હૈ યહાં પે, યે સ્ટોર કે ઓનર હૈ, બિઝનેસ ઓનર હૈ. તો ઓબ્વિયસલી મનજીત જી, યે કહેના બહોત ઇઝી હૈ કે ભાઈ ચલો યે મેરા બિઝનેસ હૈ, લેકિન આપ હી જાનતે હૈ કે યે બિઝનેસ કો બનાને મેં કિતના ટાઈમ લગા હોગા, કિતની મહેનત લગી હોગી. બિલકુલ જી, લાઈક જો લાઈફ સ્ટાર્ટિંગ કી હૈ વો યહાં પર ફ્લાયર ડાલને સે, ડોર ટુ ડોર ફ્લાયર ન્યૂઝ પેપર ડાલને સે શરૂ કી. ઉસકે બાદ ફેક્ટરીઝ મેં જાકે કામ કિયા, ફિર ઉસકે બાદ સે 18 સાલ પહેલે ટ્રકિંગ લાઈન મેં આયે. સો 9 સાલ ટ્રક ચલાયા ઓર ટ્રક ચલાને કે બાદ ફાઇનલી ઇસ બિઝનેસ મેં હમ લોગ આયે. તો જૈસે કે આપને દેખા કે યે કાફી અપ્સ એન્ડ ડાઉન્સ દેખ કે આયે હૈ યહાં તક મનજીત જી, ફ્લાયર ડાલને સે લેકે ટ્રક ડ્રાઇવિંગ ભી ઇનોને કર લિયા હૈ. હમ યે પૂછતે હૈ મનજીત જી સે, મનજીત જી આપને 10 સાલ ટ્રક ચલાઈ જી, તો ટ્રકિંગ મેં સે આપ કેસે ઇન્સ્પાયર હુએ યે બિઝનેસ મેં આને? 10 સાલ ટ્રક ચલાને કે બાદ થોડા સોચના શરૂ કિયા કે ક્યોં ના, બહોત ટ્રક કે અંદર હર ટાઈમ રોડ કે ઉપર રહેતે, પીછે સે ઘર કી ચિંતા, બચ્ચોં કી ચિંતા રહેતી. સોચા કે કુછ એસા કિયા જાય જિસકે અંદર ઘર કે વાલોં કે સાથ ભી થોડા ટાઈમ સ્પેન્ડ કિયા જાય. તો ફિર જો સાગર જી ઉન્હોને હમે સર્ફ લગાયા તો હમ ઇસ લાઈન મેં. જ્યાદા ફીલ હોતા થા જબ હોલીડેઝ વગેરા હોતી થી, વીકેન્ડ લોંગ વીકેન્ડ આતા થા, ક્રિસમસ જા કુછ એસા ત્યોહાર આ રહ્યા તો હમ લોગ રોડ કે ઉપર હોતે થે, બચ્ચે લોનલી ફીલ કરતે થે. રાઈટ. તો ઇસલિયે ઇસ ચીજ ને હમે જ્યાદા ઇમ્પ્રેસ કિયા કે ક્યોં ના કુછ અપના કિયા જાય. 10 સાલ પહેલે જબ યહાં બિઝનેસ શરૂ કિયા થા, ઓફકોર્સ ઉસ સમય આપ કહે સકતે થે કે યહાં યે મિની પંજાબ હૈ, સિર્ફ પંજાબી હી કમ્યુનિટી, 90% પંજાબી કમ્યુનિટી. અચ્છા, લાઈક ઇસ સમય એઝા સિચ્યુએશન હૈ કે આપ આપ યે નહીં બોલ સકતે કે મિની પંજાબી, આપ હમ લોગ યે કહે સકતે હૈ કે મિની ઇન્ડિયા હૈ, જિસકે અંદર આપકો ગુજરાતી ભી મિલેંગે, તમિલ ભી મિલેંગે, ઇન્ડિયા કે હર કોર્નર કા આદમી બ્રમ્પટન કે અંદર આપકો. ઓબ્વિયસલી ક્યોંકિ આપકા યે પૂરા બિઝનેસ જો હૈ વો ઇન્ડિયન લોગો કી ફૂડ આઇટમ્સ જ્યાદા હૈ. દોસ્તો યે ભી બતા દું મેં આપકો કે યહાં પર જો ભી ચીઝે મિલતી હૈ વો 100% વેજીટેરિયન હૈ, ઇસલિયે
अगर कोई वेजिटेरियन बंदा है जो यहाँ पे आके स्ट्रगल कर रहा है कि भाई मुझे इंडियन फूड खाना है, वेजिटेरियन फूड खाना है, तो जगह बताओ, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मुझे ये भी बताया था कि अगर मुझे वेजिटेरियन फूड चाहिए तो उसका एक मुझे लिस्ट बना के दे दो, तो वो जो लिस्ट है आपका उसमें ये एक जगह भी डाल देना। और अभी फूड की बात हो ही गई है तो मैं आपको ये भी पूछ लेता हूँ कि यहाँ की, वैसे तो सारी ही चीज़ें मुझे ऐसा लग रहा है कि एक के बाद एक ट्राई करूँगा तो सभी पसंद आएगी, देर इज़ नो डाउट इन दैट, बट अगर कोई एक चीज़ मुझे यहाँ से पिक करनी है तो वो आपकी स्पेशलिटी कौन सी रहेगी? हमारे जो कुलचे छोले हैं जी, वो बहुत फेमस है ऑलमोस्ट ऑल ब्रम्पटन के अंदर, और मिसागा सिटी है हमारे पास ही बिल्कुल, उसके अंदर हर सब लोगों को पता है और स्पेशल वो खाने के लिए आते हैं हमारे पास। तो पूरे ब्रैम्पटन और मिसिसागा से लोग आते हैं यहाँ पे सिर्फ छोले कुलचे खाने के लिए। छोले कुलचे, राइट? छोले कुलचे खाने के लिए। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं ये छोले कुलचे। ये आपकी, थैंक यू जी। इसको मैं कैसे डालना होता है, एक मिनट इसको पकड़ लीजिए आप, इसको मैं पहन लेता। वैसे तो बाल कम ही है, कल ही कटवाए थे मैंने, क्योंकि अभी लॉकडाउन होने वाला है तो सारे जितने भी सलून वगैरह हैं वो एक महीने के लिए बंद होने वाला है। तो देखिए मैं आ गया हूँ पीछे, जो ये किचन एरिया है, किचन एरिया में आ गया हूँ, और अब देखते हैं कि कैसे बनाते हैं ये छोले कुलचे। तो अत्यार सुधीनो वीडियो में हिंदी में एटले बनाया हो तो, कारण के मंजीत जी है जो ओनर है ये हिंदी है एंड गुजराती में जवाब न आप सके, हमने गुजराती समझाए પણ બોલી ના શકે, જેવી રીતે મને પંજાબી કોક બોલે તો સમજાય, બટ આઈ કેનોટ સ્પીક ઇટ, ત્યારે હું આવી ગયો છું આવી રીતે તમને દેખાય છે ને એવી રીતે કિચન એરિયામાં, કે જ્યાં અહીંયા પાછળ જે એમની ટીમ છે ને એ બનાવશે છોલે કુલચે મારા માટે થઈને। અત્યારે હું અહીંયા ઊભો છું ને આ ચણાની સામે, અને ચણામાંથી જે સુગંધ આવે છે ને બોસ, એમ થઈ જાય કે અત્યારે ફટાફટ જો કોઈ ઓલી ગરમા ગરમ રોટલી આપતા હોય ને તો રોટલીની યારે ચણા ખાઈ લો। अच्छा वैसे तो ये जो चीज़ है डिश में तैयार करके देते हैं, लेकिन क्योंकि इसको मुझे टेक अवे करना पड़ेगा लॉकडाउन की वजह से, इसलिए इसको इस तरीके से पैक करते हैं। देख लीजिए आप, मतलब अगर आप ब्रैम्पटन में है और अगर आप इसको ऑर्डर करेंगे तो आपके घर पे कुछ ऐसी चीज़ आएगी। दूसरी जो यहाँ की है ख़ास आइटम, जो पॉपुलर आइटम, वो है यहाँ के वड़ा पाव और यहाँ के नूडल बर्गर। तो जैसे कि आपने देखा कि कैसे बनाते हैं ये छोले भटूरे, तो उसी तरह चलो देखते हैं कि कैसे बनता है ये वड़ा पाव और नूडल बर्गर। क्या बन रहा है? वड़ा पाव। अभी जो ये जो है वो वड़ा पाव बन रहा है।
मुंबई वड़ा पाव का नाम सुन के ना मुंबई की याद आ गई। जब मैं वहाँ पे मुंबई जाता था ना, तो वहाँ पे वो जो जंबो किंग है और बाकी जितने भी रोड साइड जितने भी वड़ा पाव दिखते थे ना, सब एक एक बार ट्राई करता था। और ख़ास करके जब वो लोकल ट्रेन से उतर के जो वड़ा पाव बनते थे फ्रेश, जैसे अभी यहाँ पे बन रहा है, फ्रेश फ्राई करके जो वो बोंडा होते थे, बोंडा राइट, बोंडा बोलते वहाँ पे, तो वो जो बनता था वो सेम प्रोसेस यहाँ पे ये फॉलो करते हैं। और जो वड़े इसके वो यहाँ पर फ्रेश बनते हैं, तो ऐसा नहीं है कि कोई फ्रोज़न चीज़ है उसको फिर फ्राई करके सर्व करके दे दिया। जो यहाँ पे फ्रेश बनता है ना उसका टेस्ट ही कुछ अलग होता है। चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं आगे। ये जो चटनी है वो धनिया की है और यहाँ पे फ्रेश बनती है। ये मसाला कौन सा है? ये घाटी मसाला है। घाटी मसाला। ये है मेरा बॉक्स नंबर 2। पहले वाले में मैं लेके आया था छोले भटूरे, ये हो गया मेरे वड़ा पाव। और अब तीसरी आइटम बनाने के लिए मैं जा रहा हूँ अंदर, जो है नूडल बर्गर। तो मंजीत जी, अभी ये जो नूडल बर्गर है, ये नूडल बर्गर क्या चीज है, आप थोड़ा उसके बारे में समझाइए। ये ऐसा है कि ये जो हमारे जो बन है ये स्पेशल बन है जो मॉन्ट्रियल से आते हैं। अच्छा। अनियन बन होते हैं, ये स्पेशल एक मॉन्ट्रियल में एक बेकरी है वो बनाती है, तो वो हमें सप्लाई करती है। ओके। उसके बाद उसको हम लोग बटर लगा के, गार्लिक बटर लगा के रोस्ट करते हैं और क्रिस्पी करके उसके ऊपर फिर हम लोग हर रोज़, हमारी स्टोर है जो सुबह 9 बजे खुलता है, किचन वाला स्टाफ है वो सुबह 7 बजे आके हमारी जो पोटैटो की पैटीज होती हैं, टिक्की होती हैं, उसको आके वो प्रिपेयर करते हैं। अच्छा। तो 9 बजे हम लोग ये सर्विंग शुरू करते हैं। तो नूडल्स बर्गर के अंदर वो पहले पोटैटो की पैटी रख के उसके साथ हम लोग नूडल्स डालते हैं, जिसको हट चाइनीज हक्का नूडल्स बोल देते हैं, हक्का फ्लेवर डाल के उसको करते हैं। और साथ में हमारी होममेड चटनी है जो हम लोग यहीं साथ ये चटनी जो है प्रिपेयर करते हैं। ये वाली बिल्कुल, ये हमारी ये चटनी है मिंट और कोरिएंडर वाली चटनी है जी। ये बिल्कुल। और साथ में ये रेड सॉस चटनी है, ये भी हम लोग यहीं पर बनाते हैं, टैमरिंड चटनी इसको बोल देते हैं। अच्छा, इमली की जो, इमली की जो चटनी है बिल्कुल। ओके। हाँ, लेकिन इसको बनाने की थोड़ी हमारी रेसिपी है वो सेपरेट डिफरेंट रेसिपी है, तो वो उसके साथ हम लोग सर्व करते हैं। और कुछ जो रेगुलर जो नूडल बर्गर है उसके अंदर पोटैटो की पैटी और नूडल्स आते हैं, लेकिन कुछ कस्टमर है जिनकी डिमांड होती है कि उसके अंदर पनीर की टिक्की डाल दी जाए और अच्छा। वो साथ में हम लोग डाल के देते हैं। मतलब अगर आपको नूडल बर्गर खाना है लेकिन उसके अंदर पनीर चाहिए तो वो भी आप बनाते हो? बिल्कुल। मुझे मालूम है, जब मैं दिल्ली में गया था, एक दो बार गया था, तो वहाँ पर लोग बोलते थे कि यहाँ पर तो लोग पानी में भी पनीर डालते हैं। मतलब पनीर का इतना यूज़ होता है, इतना वो फेवरेट है सब लोगों का कि सब चीज़ में पनीर होता है, तो फिर इसमें पनीर क्यों नहीं। तो इन लोगों ने इसका भी सॉल्यूशन निकाल दिया है मंजीत जी ने, और जो ये नूडल बर्गर होता है उसमें भी पनीर का ऑप्शन आ गया है। बर्गर की क्वांटिटी इतनी है कि एक बर्गर आप खा के आपका अनफ मील हो जाता है। आप चाहे उसको डिनर के तौर पर यूज़ कर सकते हैं, चाहे लंच के तौर के ऊपर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एक अच्छी बड़ी क्वांटिटी के साथ वो सर्व करते हैं तो उससे अपना एक मील पूरा हो जाता है। अच्छा, मतलब मैं जब ऑफिस में जाता हूँ तो मुझे हर दोपहर को अगर बीवी ने घर से खाना नहीं दिया है तो यही क्वेश्चन रहता है कि क्या खाएंगे आज, या तो क्या ऑर्डर करेंगे। और जब भी कुछ भी ऑर्डर करते हैं तो ये भी दिमाग में एक क्वेश्चन आता है कि साला इतना ऑर्डर करेंगे, इतने डॉलर स्पेंड करेंगे, तो उसमें अपना पेट भरेगा कि नहीं। तो मंजीत जी का कहना ये है कि ये जो नूडल बर्गर है वो एक जन के लिए इनफ है, मतलब आप मील में भी ले सकते हो, डिनर में भी ले सकते हो, राइट? लेकिन एक ऑर्डर करने पर आपका पेट काफ़ी इतना भर जाएगा कि आपको दूसरा कुछ खाने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं ये नूडल बर्गर।
ये है मेरी पैकेट नंबर 3 जो है नूडल बर्गर। देखिए जो यहाँ पे तीनों पैकेट्स है जो हमने अभी बनते हुए देखे अंदर, वो रेडी है ले जाने के लिए। और ये दे रहे हैं मुझे मंजीत जी। मंजीत जी बहुत बहुत शुक्रिया। जाने से पहले मुझे आपको सिर्फ एक ही क्वेश्चन पूछना है, क्योंकि जितने भी ये व्यूअर्स हैं, जितने भी लोग ये वीडियो देखते हैं, उसमें से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अभी रिसेंटली इंडिया से कनाडा में आए हुए हैं। बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं ये देखने वाले जो इंडिया में भी है और आना चाहते हैं। तो ये ज़्यादातर लोग जो स्टूडेंट्स हैं जो इमिग्रेट करना चाहते हैं, उन लोगों का एक ही क्वेश्चन रहेगा दिमाग में कि भाई मंजीत जी के यहाँ कोई अपना देसी बंदा या कोई इंडियन बंदा यहाँ पे काम करता है कि नहीं करता है। बिल्कुल जी, हमारे पास 4 जो स्टूडेंट हैं वो काम करते हैं। उनको लीगली जैसे वो जितने और भी काम कर सकते हैं वो उतने घंटे यहाँ पर काम करते हैं। और हमें भी इसके अंदर अच्छा लगता है। अच्छा। एक उनको थोड़ी सपोर्ट मिल जाती है, लाइफ उनको चलानी थोड़ा इजी हो जाती है। हमें पता है कि हमारा हार्ड टाइम हमने कैसे स्टार्टिंग की है, तो हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं कि अगर जितने लोगों को भी जरूरत है तो स्टूडेंट को जरूर हायर करें। तो इस समय भी मेरे पास 4 जो स्टूडेंट है वो काम करते हैं। कोई गुजराती है क्या भाई? बिल्कुल है जी, हमारे पास एक है सूरत से है यश। ये भाई जो है उनका नाम है यश। यश जो है वो है गुजरात के सूरत सिटी से, और यहाँ पर मंजीत जी के यहाँ पर ये फुल टाइम काम करता है। राइट, फुल टाइम काम करता है। अभी ये वर्क परमिट पर है। मतलब आपने क्या स्टडी किया? मैंने बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन किया। बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन करके यहाँ पे जो भी स्टूडेंट्स आता है इरिस्पेक्टिव ऑफ देयर कोर्सेस, सबको साथ में कुछ ना कुछ काम करना ही होता है, चाहे वो इंजीनियरिंग से हो या फिर IT से हो, कुछ भी हो। तो ये यश जी जो है यहाँ पर काम करता है। यश जी आपको कैसा लगता है, मज़ा आता है यहाँ काम करना? बड़ा मज़ा आता है, बड़ा फैमिली जैसा लगता होगा आपको। फीलिंग आती है एकदम अपने घर जैसे फीलिंग आती है। इंडिया होम अवे फ्रॉम होम, फिर भी यहाँ पे घर जैसा लगता है। जो स्टाफ है, मालिक है, सब कुछ लाइक अपने पेरेंट्स के जैसे ट्रीट करते हैं। फ्रेंड्स हैं लोग, मेरे कलीग्स जो है वो भी एक अपने भाई बहन जैसे लगते हैं, लाइक पूरी घर जैसे फीलिंग आती है। सुन लो भैया, जो भी लोग अभी इंडिया से ये वीडियो देख रहे हैं और सोच रहे हैं कि कनाडा जाके क्या होगा, बहुत सारे पेरेंट्स होंगे जिनको चिंता होती होगी कि भाई मेरा बच्चा यहाँ पे जाने वाला है तो क्या करेगा, किन किन लोगों के साथ काम करेगा, किन लोगों के लिए काम करेगा। तो ये एक लाइव एग्जांपल है आपके सामने। तब गुजराती छो, राइट? गुजराती। तो भाई मज़ा आवे से कि नहीं आवे? एकदम मज़ा आवे। जोई ले जाओ भाई। અને આમ જોડે જોડે આમ પાન બનાવતા બનાવતા તમે એકાદ બે પાન આમ પોતાના મોઢામાં નાખી દો કે ના? ના ના, બિલકુલ નહીં, બિલકુલ નહીં, થોડુંક થોડુંક ના, બિલકુલ ક્યારે બી નહીં, ક્યારે પણ। સુરતમાં તો બધે બહુ ખાય ફાકી ને તમાકુ નો મસાલો, તમે ખાવ છો? ના, આપણે નથી। નહીં? ના, સહેજ ના, બિલકુલ। તમારા મમ્મી પપ્પા નહીં બતાવી? ના ના ના, તો પણ નથી। તો આ હતું ભાઈ યશભાઈની એક્સપિરિયન્સનો, તમને એક ઝલક મળી ગઈ और आपको देखने मिला कि कैसे एक इंडियन स्टूडेंट यहाँ पे मंजीत जी के यहाँ पे काम कर रहे हैं। और ये जो पूरा इनका जो मेरे पीछे आप देख रहे हो, ये पूरा सेटअप जो है वो है एक पान बनाने के लिए। हम लोगों ने अंदर किचन में देखा कि कैसे अलग अलग फूड आइटम्स हमने बनाई, और अभी फटाफट से एक क्विक टाइम लैप्स में देख लेते हैं कि कैसे बनाते हैं ये पान। अभी मैं पान नहीं खाऊंगा क्योंकि खाना खाना बाकी है, खाना खाने के बाद पान खाने की मज़ा और है। तो चलिए देखते हैं कि कैसे बनाते हैं ये पान।